अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आप मोबाइल के ज़रिए कोई रेलवे टिकट रिजर्वेशन करें तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम लोग सीखेंगे कि हम लोग IRCTC के वेबसाइट से रेलवे टिकट बुकिंग कैसे करते हैं। तो आइए, इसके लिए सबसे पहले हम लोग प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करते हैं। उसका नाम है IRCTC रेल कनेक्ट। इस ऐप को हम लोग सर्च करते हैं। ये देख सकते हैं हमारे नीचे यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स आ चुके हैं। ये देखिए, ये है IRCTC ऑफिशियल की तरफ से, ये है IRCTC रेल कनेक्ट। इसको हम लोग टाइप करते हैं और उसके बाद इसको हम लोग इंस्टॉल करते हैं। डाउनलोड होने के बाद हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद इस ऐप्स का होम पेज ऐसा दिखेगा हमें। हम इसमें ट्रेन टिकट में क्लिक करते हैं और उसके बाद अगर आप रजिस्टर्ड यूज़र हैं तो आप यहाँ पे यूज़र नेम और यहाँ पासवर्ड डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। और अगर आप रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। नीचे जो रजिस्टर का बटन है उस पर क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हैं। क्योंकि मैं रजिस्टर्ड यूज़र हूँ इसलिए मैं अपना यूज़र नेम डाल देता हूँ और पासवर्ड भी। और यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप जब रजिस्टर्ड यूज़र हैं, रजिस्टर के बाद आप जब लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे कोई पिन पूछेगा। तो बार बार आप इस ऐप्स को यूज़ करेंगे तो आपसे ये 4 अंकों का पिन पूछेगा। आपको बार बार पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे। ये आपका यहाँ पे खुल चुका है। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है फ्रॉम टू। जहाँ से आपको जाना है वहाँ का नाम यहाँ ऊपर कर देना है। जैसे मुझे जाना है हावड़ा टू आसनसोल। यहाँ पे नीचे आपको डेट ऑफ जर्नी मिलेगी। यहाँ से आप डेट चुन के डाल सकते हैं। ये मेरा डेट हो गया। सर्च ट्रेन, ये मैं नीचे यहाँ पे उस दिन 3 तारीख को हावड़ा से आसनसोल जाने वाली जितनी भी ट्रेन है ये खुल चुके हैं। यहाँ पे नीचे में टाइम भी लिखा हुआ है। ये टाइम है 6 बजे। यहाँ से सुबह में खुलेगी तो 8:22 में वहाँ पहुँचा सकती है शताब्दी एक्सप्रेस। मुझे शाम में जाना है तो मैं शाम की कोई ट्रेन देखता हूँ। ये ट्रेन है कोलफील्ड एक्सप्रेस। ये यहाँ से 5:20 में है और वहाँ मुझे ये 10:15 में पहुँचा देगी। 8:15 में पहुँचा देगी। 20:15 मतलब 8:15 में मुझे पहुँचा देगी। पूरे 2 घंटा 55 मिनट का सफ़र है। मैं इसमें बुक कर लेता हूँ। 2S में बुक करता हूँ। बुक नाउ। उसके बाद यहाँ पे ऐड पैसेंजर दिखे। यहाँ पे जिस पैसेंजर को जाना है उसका नाम लिख देते हैं हम। आपको यहाँ पे 15 ही नाम लिखने का ऑप्शन 15 ही लेटर्स का दिया जाएगा। नीचे में एज लिख देते हैं मेल इंडियन। अगर आपको विंडो सीट चाहिए या फिर कोई भी सीट का प्रेफरेंस है तो यहाँ पे चुन सकते हैं आप। डन। इतना कुछ करके यहाँ पे आप बुक कर सकते हैं। बुक करते वक्त यहाँ पे ये आपको कोड मांगा जाएगा कि आप फेक आईडी तो नहीं है आपका या फिर आप कोई रॉबर तो नहीं है। आप प्रोसीड टू पेमेंट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि किस चीज़ के जरिए आप पेमेंट करना चाहते हैं। मैं थैंक्स फ्रेंड। आप और भी इसी तरह नई नई वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, अगर आप सीखना चाहते हैं कि इसमें पेमेंट कैसे करना है तो इसके लिए इसका पार्ट 2 ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर